हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बबली किचन। कैसे हैं आप? आशा करती हूँ कि आप सब सेहतमंद और खुशहाल होंगे। आज हम बटर कुकीज़ बनाएंगे जो खाने में बहुत स्वादिष्ट हैं। तो चलिए देखते हैं इसको हम कैसे बनाते हैं। बटर कुकीज़ बनाने के लिए मैंने आधा कप सॉल्टेड बटर, अमूल का बटर लिया है। ये रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। 1/3 कप शुगर पाउडर, जो आम चीनी होती है, उसको मिक्सी जार में ग्राइंड करके उसका पाउडर बना लिया है। 2 टेबलस्पून कॉर्न स्टार्च और 3/4 कप हमने ऑल पर्पस फ्लोर मैदा लिया है और आधा चम्मच हमने वनीला एसेंस लिया है। अगर आपके पास अनसॉल्टेड बटर है तो आप आधा चम्मच नमक डाल सकते हैं। सबसे पहले विस्कर की सहायता से हम मक्खन को बीट कर लेंगे और ये बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे हो जाना चाहिए। और इसके अंदर शुगर मिला के हम इसको भी अच्छी तरह से फेंट लेंगे। पहले आप स्पैचुला की सहायता से उसको मिक्स कर लें ताकि चीनी उड़े ना। इस तरह सारा मिक्स कर लें और फिर विस्कर की सहायता से इसको 5-6 मिनट अच्छी तरह से फेंट लें ताकि इसका बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर हो जाए। इसका अच्छी तरह से आपने फेंट लेना है। इसका देखिए वॉल्यूम भी बढ़ जाएगा और ये लाइट हो जाएगी बहुत ज़्यादा फेंटने के बाद। अगर आप चाहें तो इसको इलेक्ट्रिक बीटर से भी फेंट सकते हैं या आप हाथ से भी इसको अच्छी तरह से फेंट सकते हैं। और बीच बीच में आप इसको स्पैचुला की सहायता से इकट्ठा करते जाएं और इसको फेंटते जाएं। ये देखिए इसका कलर लाइट होना शुरू हो गया है और ये काफ़ी फ्लफ़ी भी होना शुरू हो गया। जितना आप मक्खन और चीनी को फेंटेंगे और सॉफ्ट होगा ये आपका बैटर, उतना ही आपके बिस्किट सॉफ्ट और बढ़िया टेस्टी बनेंगे। बस अब ये हमारी मक्खन और चीनी जो फेंटी गई है, इसका कलर चेंज हो गया है। बस इसी तरह का हमें टेक्सचर चाहिए। ये देखिए कितना लाइट कलर और कितना फ्लफ़ी हो गया है। अब हम इसमें सबसे पहले आधा चम्मच वनीला एसेंस डाल देंगे और वनीला एसेंस को डाल के इसको अच्छी तरह से स्पैचुला की सहायता से मिक्स कर लेंगे। और जो हमने 3/4 कप मैदा लिया है वो थोड़ा थोड़ा करके हम इसको छान लेंगे और इसी बैटर के अंदर इसको मिक्स कर लेंगे। पहले आप स्पैचुला से मिक्स करें, उसके बाद फिर धीरे धीरे इसको हम हाथ से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें 2 चम्मच कॉर्न स्टार्च उसको भी मिला देंगे और अब देखिए इसको बिल्कुल ये सॉफ्ट रुई की तरह बिल्कुल सॉफ्ट होता है। अपने बिल्कुल नरम नरम हाथों से इसका एक डो तैयार कर लेना है। बस ये हमारा डो बनके तैयार हो गया। बस इसी तरह का हमें डो चाहिए जो बिल्कुल सॉफ्ट हो। अब इसको हम ढक के 5-7 मिनट ढक के रख देंगे। उधर हम अपना ओवन प्री हीट करने के लिए रख देंगे। एक भारी तले की कढ़ाई ले लेंगे और उसके अंदर एक स्टैंड लगा के इसको 5 से 10 मिनट तक इसको हम हीट करेंगे। इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे। कोई भी आपके पास परात या बड़ा थाल है जो इसके ऊपर फिट हो जाता है वो लगा दें। उधर हम कुकीज़ बनानी शुरू करते हैं। हमने बिल्कुल नींबू से छोटे आकार का पेड़ा लेना है और उसको हल्का सा, ये मेरे पास पोनी है, इससे हम दबाएंगे तो ये देखिए ये डिज़ाइन बन जाता है। अगर आप बिना डिज़ाइन के बनाना चाहते हैं तो जैसे पेड़ा बनता है बस छोटा सा पेड़ा बना के उसको हाथ से थोड़ा सा दबा के गोल कर लें बस। और स्क्वायर बनाना चाहते हैं आप स्क्वायर बना लें, जैसे आपकी मर्जी। ये देखिए ये हमारी सारी कुकीज़ बना ली हमने। अब हम इसको बेक करने के लिए कढ़ाई में रख देंगे और 15 मिनट तक इसको ढक के पकाएंगे, बेक करेंगे। इसको ढक देंगे और ऊपर एक कपड़ा रख देंगे ताकि इसके अंदर से कोई हीट बाहर ना निकले। 15 मिनट पूरे हो गए हैं। 15 मिनट के बाद हमने चेक किया तो हमारी कुकीज़ बहुत ही बढ़िया बेक हो चुकी थी। अब हम इसको निकाल देंगे और ठंडा होने के लिए एक प्लेट में रख देंगे और जो बाकी कुकीज़ हैं उसको भी हम इसी तरह से बना लेंगे। ये देखिए हमारी दूसरी कुकीज़ भी बहुत ही बढ़िया
पक के तैयार हुई हैं। ये बिल्कुल माउथ मेल्टेड कुकीज़ हैं, आप इसको ज़रूर बनाएं। ये देखिए थोड़ा सा पुश करेंगे आप तो ये निकल आएगी ठंडा होने के बाद। जैसे जैसे ठंडी होएंगी ये आराम से निकलती जाएंगी। और ये देखिए कितनी अच्छी ब्राउन क्रिस्पी बन के तैयार हुई हैं। बस अब हम इसको धीरे धीरे प्लेट से जाली से निकाल लेंगे। अगर आपके पास जाली नहीं है तो आप इस तरह की स्टील की बड़ी प्लेट लेके उसके ऊपर सिल्वर फॉयल लगा के तो भी आप बना सकते हैं कुकीज़। और ठंडा होने के बाद आप इसको किसी एयर टाइट डिब्बे में बंद करके रख दें, चाहे 10-15 दिन, महीना, जितनी देर मर्जी इसको रखें, ये ख़राब नहीं होंगी। लेकिन ठंडा होने के बाद, अच्छी तरह से ठंडी होने के बाद। अगर आपको मेरी बटर कुकीज़ की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन क्लिक करना ना भूलें। राइट हैंड पे बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच सके। और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर ज़रूर करें और मेरी वीडियो को अपने रिलेटिव्स, फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वो भी बबली किचन का हिस्सा बन सकें। थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे। नेक्स्ट रेसिपी में फिर मिलते हैं।